ओजा डबल एस और एस अवार्ड में जनरली प्रॉब्लम वन साइड हीटिंग 280 5200 मॉसफेट में ट्रांजिस्टर में बनाया गया ये एम्पलीफायर है। इसमें ज़्यादा और अधिकतर प्रॉब्लम आते हैं वन साइड हीटिंग प्रॉब्लम को कैसे जाने। और आजकल इसमें एक नया बीमारी आ गया है कि आवाज़ का घिंघियानापन। जैसे कि यह सब तो एम्पलीफायर है, तो कुछ एम्पलीफायर जैसे हैं ओजा UBA 800, उसके जैसा आवाज़ की क्वालिटी इसमें नहीं होती है, लेकिन आवाज़ का घिंघियानापन इसमें शुरू हो जाते हैं। जिससे अगर आप इसको देखेंगे अच्छे तरीक़ा से तो यहाँ पे प्रीसेट होते हैं, देख सकते हैं। प्रीसेट कई बार मिस करने लगते हैं, जैसे कि प्रीसेट नॉर्मली अभी बज रहा है एम्पलीफायर, कुछ दिन के बाद जब प्रीसेट में जंग लग जाते हैं रखे क्योंकि हमारे जो आर्द्र वायु होते हैं, वायु में नमी के कारण यहाँ पे जो जंग लग जाते हैं तो प्रीसेट ख़राब हो जाते हैं और इसके वजह से भी होते हैं। और कुछ क्रिटिकल कंडीशन होते हैं, जैसे कि यहाँ पे जो ट्रांजिस्टर है 18 वोल्ट जो 7805 है, 7805 सही से काम नहीं, 78018 या 1805 है जो सही से काम नहीं कर पाते हैं। तो इनकी वजह से भी हमारे आवाज़ में कुछ प्रॉब्लम्स आते हैं। उसके बाद यह जो एम्पलीफायर है, यह एम्पलीफायर लगभग उस दिन का है जिस टाइम में ओजा का परफॉर्मेंस चल रहा था। यह एम्पलीफायर 2010 या 9 का है। उस टाइम इस पर डबल 12 का 2 साउंड बजाते थे। आज तो कोई ख़ास बात बचा ही नहीं इस RS अवार्ड के बारे में। इसका ट्रांसफार्मर आउटपुट प्लस इनपुट दोनों ट्रांसफार्मर कंपनी का ही वेंडिंग किया हुआ है और एम्पलीफायर अभी भी बेस्ट परफॉर्मेंस के साथ ताबड़तोड़ काम करता है, इसमें नहीं संदेह है। इसमें कई बार ब्रिज रेक्टिफायर शॉर्ट किए हैं, जिसको हमने अपने हाथों से चेंज किए थे कुछ दिन पहले। यह एम्पलीफायर फिर से मेरे पास आए थे। मेरे पास जब एम्पलीफायर आए हैं तो देख रहे हैं कि थोड़ा इसमें आवाज़ का घिंघियानेपन का स्थिति क्रिटिकल बना हुआ था, जिसमें कि एक यह बड़ा कैपेसिटर लगा हुआ था। जो कि बैठ गया था, जिसकी वजह से सोच रहे थे कि हो गया। तो कंडेंसर तो बैठा हुआ था ही, इसके साथ साथ और भी प्रॉब्लम था। इस सब को हमने सॉल्यूशन कर दिए हैं। इसके बाद हम एम्पलीफायर का पावर तो टेस्टिंग आप लोगों के सामने प्रदर्शन करेंगे। तो अभी तो हम इसको नहीं कर सकते हैं, अभी चूँकि मेरा सारा सामान खुला हुआ है। मैं आपको अगले वीडियो में एम्पलीफायर की टेस्टिंग अपलोड कर दूंगा। आप लोग मेरे चैनल को सपोर्ट कीजिए, आगे बढ़ाइए। जय हिंद, जय भारत।